राम राम साथियों जो यासीन भाई हैं कोत कला गांव से, जिला हिसार हरियाणा से, जिनका मकान तेज बारिश के कारण गिर गया था। उनकी पत्नी एक्सपायर हो गई थी ऑन द स्पॉट, और गुड़िया को भी चोट आई थी, बड़ी वाली को। तो हमारी तरफ से ये 1100 रुपये की सहयोग राशि हम भेज दी है हमने। तो हम भी उम्मीद कर रहे हैं कि आप साथी जितने भी देख पा रहे हैं इस नंबर पे फ़ोन या गूगल पे करें, ताकि यासीन भाई का थोड़ा सा सहारा लग सके। धन्यवाद।